तो हम तीनों ने पैसे सेव करके लाया है स्विमिंग पूल। तो गाइस ये तीनों पैसे सेव करके उन्हें जोड़ के लाए हैं स्विमिंग पूल, वो भी वेट सेट कलेक्शन का। और ये कितने फीट का है? 6 फीट का। ये 6 फीट का है। तो चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए। तो हम इसे मिलते हैं आपको खोलने के बाद। देखिए ये कितना बड़ा स्विमिंग पूल है, इसे अच्छे से खोल के दिखाओ। ये देखिए गाइस कितना बड़ा है ये। हाँ ये है 6 फीट का। और देखो इसके कितने अच्छा, कितना बड़ा और बहुत अच्छी क्वालिटी का है। देखिए गाइस ये इसके साथ आया है एक स्टिकर, ये यहाँ से निकल सकता है। अगर ये कहीं से फट गया ना, ये देखिए ऐसे करके, तो ये इस पे लगा सकते हैं। हमें तो ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट लगा। तो गाइस हमने आज इसकी अनबॉक्सिंग करी है और कल को हम इसमें पानी डाल के नहाएंगे और करेंगे पूल पार्टी। और करेंगे कल का हम बनाएंगे मिनी व्लॉग। ओके, अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।